दोनों में से कौन सी है ना कितनी हार्ड से गिर के पहले टूटेगी? तो ये है 20 रुपए वाली। लाइक करोगे तो मुझे लगता है ये पहले टूटेगी। और ये है 50 रुपए वाली। सब्सक्राइब करोगे तो मुझे लगता है ये पहले टूटेगी। स्टार्टिंग करते हैं 2 फीट से, तो अब इनको हम गिराते हैं 5 फीट से। ये दोनों बिल्कुल ठीक है। तो अब बारी है 10 फुट की। 50 वाले पे थोड़े बहुत से क्रैचेस आ चुके हैं। अब हाइट को बढ़ाते हैं, इनको हम गिराते हैं 20 फीट से। 20 वाली का तो शीशा निकल चुका है, इसीलिए मैं चला गया सीधा 40 फीट पे। 3, 2 and 1। अरे यार 50 वाली तो टूट चुकी है। तो विनर है 20